हेलो गाइस, आज है डे 5। तो सुबह उठ के हम नहा धो के हमने पिया पानी। पानी के पीने के बाद हम निकल गए जिम की ओर। जिम जाके हमने लगाए पुशअप, फिर लगाया डंबल प्रेस, फिर लगाया इंक्लाइन डंबल प्रेस, फिर लगाई बेंच प्रेस, फिर हमने लगाया पैक डेक फ्लाई, लगाया लीवर चेस्ट प्रेस, हमने लगाया केबल हाई चेस्ट फ्लाई, फिर हमने लगाया लो टू हाई केबल फ्लाई, फिर लगाया केबल चेस्ट प्रेस। फिर पहुंच गए मार्केट से लिया सामान। फिर आगे घर में लिया अपना प्रोटीन पी के हम शाम को निकल गए ग्राउंड में। वहाँ पे की एक्सरसाइज लगा के फिर की रनिंग के बाद थोड़ा हाई नी किया, फिर फ्रॉग जंप लगाए, फिर बैठक लगाई, फिर जंप लगाया और उसके बाद ये वाली एक्सरसाइज फिर किया वर्क।